ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر الآية سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ثم صل عليه انتهائي قابل سب احترام عزیز سامعین کرام آج کی اس مختصر سی مبارک نشست میں مجھے کچھ بولنے کا موقع مل رہا ہے اللہ رب العزت کے دربار میں دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہمارا یہ مل بیٹھنا اپنے دربار میں قبول فرمائے سب سے پہلے میں مبارک بات پیش کرتا ہوں اپنے استاد محترم حضرت مولانا قاری ولی اللہ صاحب کو اور اپنے برادر عزیز حافظ غلام اللہ صاحب کو کہ اللہ رب العزت کا ان کا پڑھانا اور آپ حضرات کا سننا اپنے دربار میں قبول فرمائے دنیا میں بسنے والا ہر انسان مختلف ذہنیت کا مالک ہوتا ہے ہر انسان کی سوچ فکر الگ الگ ہوا کرتی ہے کوئی انسان کسی چیز کو بڑا سمجھتا ہے اگر کوئی سیاسی ہے تو وزیر اعظم کو بڑا سمجھتا ہے اگر کوئی مدرسے کا طالب علم ہے تو وہ اپنے استاذ کو بڑا سمجھتا ہے ہر لحاظ سے ہر انسان کی ایک حیثیت ہوتی ہے اگر استاد ہے تو وہ اپنے علم کے اعتبار سے بڑا ہے اگر کوئی وزیر اعظم ہے تو وہ عہدے کے اعتبار سے بڑا ہے لیکن قرآنی تعلیمات سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اس دنیا میں اگر سب سے بڑی کوئی چیزیں ہیں تو وہ صرف تین ہی ہیں نمبر ایک اللہ اکبر اللہ کی ذات سب سے بڑی ہے نمبر دو ولذکر اللہ اکبر اللہ رب العزت کا ذکر سب سے بڑا ہے اور نمبر تین ورضوان من اللہ اکبر اللہ رب العزت کی رضا مندگی کسی انسان پر اللہ رب العزت اگر راضی ہو جائے تو یہ سب سے بڑی چیز ہے تو قرآنی تعلیمات سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ کی ذات سب سے بڑی دوسرے نمبر پر اللہ کا ذکر سب سے بڑا اور تیسرے نمبر پر اللہ کی رضا مندگی سب سے بڑی ہے اس مختصر سی تمہید کو ذہن میں رکھ کر اب آگے میں اپنی بات کو چلاؤں گا سب سے پہلے کہ اللہ کی ذات سب سے بڑی ہے کیونکہ ساری مخلوق کو سارے جہان کو پیدا کرنے والا وہ اللہ کی ذات ہے اس لیے بڑوں کا بڑا ہے وہ سب سے بڑی ذات اللہ کی ہے دوسرے نمبر پر ہے والا ذکر اللہ اکبر اللہ کا ذکر سب سے بڑا ہے اب دیکھنا یہ ہے کہ اللہ کا ذکر سبحان اللہ بھی ہے الحمدللہ بھی اللہ کا ذکر ہے لیکن کون سا ذکر مراد ہے والا ذکر اللہ اکبر اس ذکر سے کون سا ذکر مراد ہے قرآن مجید میں دوسرے مقام پر رب ذوالجلال نے فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون یہ جو ذکر قرآن مجید ہے اس کو نازل کرنے والے بھی ہم ہیں اور اس کی حفاظت کرنے والے بھی ہم ہیں تو ہمیں یہ قرآنی تعلیم سے قرآن کی اس آیت سے ہمیں یہ سہارا مل گیا کہ والا ذکر اللہ اکبر اللہ کا ذکر سب سے بڑا ہے
इस जिक्र से मुराद कुरान मजीद है, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा, हमने जिक्र को नाजिल किया, और इस जिक्र से मुराद कुरान मजीद है। तो मालूम हो गया कि जिक्र जो सबसे बड़ा है वो अल्लाह का जिक्र कुरान मजीद है। वो लारैन किताब है जो कि मुत्तकीन के लिए हिदायत का जरिया है। सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि पाँच अंधेरे हैं और उनके लिए पांच रोशनियां हैं। जब कमरे में अंधेरा हो जाए तो हम रोशनी करने के लिए लाइट का इंतज़ाम करते हैं। इसी तरह दीनी एतबार से भी कुछ अंधेरे हैं जिनके लिए पांच रोशनियां सैयदना सिद्दीक अकबर सब कह दीजिए रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इंतखाब की हैं। सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं दुनिया की मोहब्बत एक अंधेरा है, अगर इस मोहब्बत को इस अंधेरे को रोशनी की ज़रूरत होगी तो उसके लिए तकवा इख्तियार करोगे तो दुनिया की मोहब्बत दिल से निकल जाएगी। तो कुरान मजीद के मुतालिक रब्बे ज़ुल जलाल ने फरमाया हुदल लिल मुत्तकीन, ये कुरान हिदायत है मुत्तकीन के लिए। तो हमें ये सहारा मिल गया कि अगर हमने कुरान से हिदायत हासिल करनी है तो हमें दुनिया की मोहब्बत को दिल से निकाल कर तकवा इख्तियार करना होगा, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया हुदल लिल मुत्तकीन। दूसरे मकाम पर अल्लाह ने फरमाया वा नज़िरु मिनल कुरआनी मा हुवा शिफाउ व रहमतुल लिल मुमिनीन। एक मकाम पर फरमाया हुदल लिल नास, कुरान हिदायत लोगों के लिए है। यहाँ अल्लाह ने फरमाया हुदल लिल मुत्तकीन, सवाल पैदा हो जाता है कि दूसरे मकाम पर अल्लाह ने फरमाया सब लोगों के लिए हिदायत है और कुरान के इब्तिदा में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हैं हुदल लिल मुत्तकीन। तो समझाना चाहते हैं कि हिदायत तो सब के लिए है, लेकिन अगर इस हिदायत से कोई फ़ायदा उठाता है तो मुत्तकीन इंसान होता है, और मुत्तकीन इंसान वो होता है जो तकवा इख्तियार करके दुनिया की मोहब्बत को दिल से निकाल देता है। क्योंकि सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया दुनिया की मोहब्बत एक अंधेरा है, अगर इसको रोशनी करनी है तो उसके लिए तकवा इख्तियार करना होगा। तो मैं अर्ज कर रहा था कि अल्लाह का जिक्र सबसे बड़ी चीज है और जिक्र से मुराद कुरान मजीद है। फिर वो लारैन किताब है कि रब्बे ज़ुल जलाल की आदत तैयबा है कि रब्बे ज़ुल जलाल निस्बत की बड़ी लाज रखते हैं। अगर इंसान अल्लाह की ज़ात के साथ निस्बत कायम कर ले तो अल्लाह उस निस्बत की बड़ी लाज रखते हैं। इसी तरह जो अल्लाह की सबसे बड़ा जिक्र कुरान मजीद के साथ भी निस्बत कायम करता है, रब उसको भी बड़ी बुलंदियों से नवाजते हैं। कुरान मजीद में रब्बे ज़ुल जलाल फरमाते हैं वहादा किताबुन अंज़लनाहु मुबारकुन, ये किताब जो हमने मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर नाजिल की है बड़ी मुबारक किताब है। और फिर इतनी मुबारक किताब है कि जो इंसान इस किताब के साथ निस्बत कायम कर लेगा वो भी मुबारक हो जाएगा। रमज़ान की निस्बत कुरान के साथ हुई तो रब ने फरमाया शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, इतने मुबारक महीना बन गया कि सारे महीनों का सरदार महीना बन गया। इसी तरह एक हाफिज़े कुरान की निस्बत कुरान के साथ हो गई तो रब उसको इतना मुबारक बनाते हैं अरे हाफिज़ का तो मकाम अपनी जगह पर रह गया। हाफिज़े कुरान के वालिदैन को क़यामत के दिन वो ताज पहनाया जाएगा जिसकी रोशनी सूरज से ज़्यादा होगी। पूछने वाले पूछेंगे ये कोई नबी बैठे हैं कोई पैगंबर के सहाबी बैठे हैं, तो जवाब मिलेगा ये कोई नबी भी नहीं है ना ही ये कोई सहाबी है, बल्कि ये वो खूबसूरत और वो मुबारक वालिदैन हैं जिन्होंने अपनी औलाद को दुनिया के रास्ते से हटाकर कुरानी तालीमात से आरास्ता किया था। लेकिन इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं कि हम कुरान को हिफ्ज करके उसके बाद हम छोड़ दें कुरान को फिर भी मुबारक होंगे, नहीं। दूसरे मकाम पर रब्बे ज़ुल जलाल फरमाते हैं वमन आरज़ान ज़िक्री फ़इन्ना लहू मईशतन ज़नका वनहशुरुहु यौमल क़ियामति आमा, कि जिसने कुरान मजीद से एराज कर दिया, क्या मतलब कुरान को हिफ्ज तो कर लिया था याद तो कर लिया था उसके बाद उसको भुला दिया, और हमने आज बनाया हुआ है कि यार कुरान मैंने हिफ्ज किया था मुझे भूल गया, नहीं बल्कि यूँ कहना चाहिए अल्लाह मुझसे नाराज़ हुआ और कुरान वाली नेमत मुझसे भुला दी गई है। ये नहीं कहना चाहिए कि कुरान मुझसे भूल गया, बल्कि कहना चाहिए अल्लाह मुझसे हदीस मुबारका का सहारा लेते हुए बात कर रहा हूँ। पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिस इंसान को कोई कुरान की आयत भूल जाए तो वो ये कहा करे कि अल्लाह मुझसे नाराज हुआ और कुरान वाली नेमत मुझसे छीनती जा रही है। और कुरान में अल्लाह फरमाते हैं वमन आरज़ अन ज़िक्री फ़इन्ना लहू मईशतन ज़नका वनहश
अहशुरुहु यौमल क़ियामत यामा, जिसने मेरे जिक्र से एराज कर दिया हम उसकी रईशत रोजी को तंग कर देंगे। क्या मतलब, वो कमा लाख हो रहा होगा लेकिन उसकी रोजी में तंगी होगी, वो लाख भी उसको पूरा नहीं हो रहा होगा, और क़ियामत के दिन उसको क्या सजा मिलेगी। अहशुरुहु यौमल क़ियामत यामा, क़ियामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं उसको अनाबीना करके अंधा करके उठाएंगे। वार्ज करेगा, या अल्लाह लिमा हशरतनी आमा, तूने मुझे अंधा करके क्यों उठाया है, मैं तो दुनिया में देखता था, मेरी आंखें ठीक थी, आज मेरी नजर कहां चली गई। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कल दुनिया में भी तूने मेरी आयात को इसी तरह भुलाया था, आज हम भी तेरे साथ भुलाने वाला मामला करेंगे, तेरी तरफ अपनी नजर रहमत से देखेंगे ही नहीं। तो मैं अर्ज कर रहा हूं कि अगर हमने कुरान वाली नेमत अपने सीनों में हिफ्ज कर ली है तो खुदारा इस हिफ्ज वाली नेमत को हमें संभालना भी होगा, वरना हम भी क़ियामत के दिन अंधे बनकर उठाए जाएंगे। तो अर्ज कर रहा था कि कुरान बड़ी मुबारक किताब है, जो भी इसके साथ नस्बत कायम करता है बड़ा मुबारक बन जाता है। सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि दुनिया की मोहब्बत एक अंधेरा है, और इस अंधेरे की जो रोशनी है वो क्या है, तक्वा। मैंने क्या बयान किया, दुनिया की मोहब्बत एक अंधेरा है, उसकी रोशनी तक्वा इख्तियार करना है। दूसरे नंबर पर कब्र एक अंधेरा है, अगर इसकी रोशनी है तो वो ला इलाहा इल्लल्लाह कलमा तैयबा का इकरार करना होगा, तो वो कब्र वाला अंधेरा रोशनी में बदल जाएगा। इसी तरह सिरात मुस्तकीम भी एक अंधेरा है, अगर इस सिरात मुस्तकीम को रोशन करना है तो उसके लिए यकीन रखना होगा, अल्लाह की ज़ात पर यकीन, पैगम्बर अलैहिस्सलाम के खत्म नबूवत पर यकीन रखना होगा, तो कल क़यामत के दिन वो पुरसरात हमारे लिए रोशनी बन जाएगा। इसी तरह आखरत भी एक अंधेरा है, और इस अंधेरे को अगर रोशन करना है तो उसके लिए आमाले सालिहा करना होगा। रब्बे ज़ुल्जलाल दूसरे मकाम पर फरमाते हैं वल असरी इन्नल इंसान लफी खुसर, सारे के सारे इंसान घाटे में हैं, इल्लल लजीना आमनू वअमिलुस सालिहात, मगर वो लोग जो ईमान ले आए और आमाले सालिहा कर दिया वो इंसान घाटे में नहीं होगा। एक दूसरे मकाम से सहारा लेते हुए ये मकसद समझाना चाहता हूँ कि ईमान वाले कौन होते हैं। रब्बे ज़ुल्जलाल ने दूसरे मकाम पर फरमाया फला वरब्बी का ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका, अपनी ज़ात की कसम उठाकर रब्बे ज़ुल्जलाल फरमाते हैं फला वरब्बी का ला युमिनूना, उस वक़्त तक कोई मोमिन नहीं हो सकता हत्ता युहक्किमूका, यहाँ तक कि मेरे प्यारे पैगंबर वो आपको हकम ना मान ले, आपको अपना फैसल ना मान ले, कोई उनका आपस में इख्तिलाफ़ हो गया उस मसले का हल आपसे ना करवा लें। अब पैगंबर अलैहिस्सलाम की ज़ात हम में मौजूद नहीं है, अब आपके चले जाने के बाद हमने किससे फैसला करवाना है, तो हमारे लिए फैसला अगर कोई किताब है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की किताब कुरान मजीद है, और दूसरे नंबर पर पैगंबर अलैहिस्सलाम की अहादीस मुबारक हमारे लिए फैसल है, हमने इनसे फैसला करवाना है। किसी आदमी का इख्तिलाफ हो जाता है तो हमने फैसला कुरान और हदीस से करना है, तो सहारा मिल गया कि सारे के सारे इंसान घाटे में हैं मगर वो इंसान कामयाब है जो अपना फैसला कुरान और हदीस से करवाते हैं। तो अर्ज कर रहा था कुरान बड़ी मुबारक किताब है, और इस मुबारक किताब के साथ जिसकी नस्बत हो जाए वो नस्बत भी बड़ी आली हो जाती है। जिस रात की नस्बत कुरान के साथ हुई वो रात बड़ी मुबारक बन गई। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरु मादराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरु मिन अल्फ शहर तनज़्ज़लुल मलाइका। अब क़द्र किसको कहते हैं, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, रब्बे ज़ुल्जलाल फरमाते हमने कुरान मजीद को लैलतुल क़द्र में नाजिल किया। अब क़द्र का माना क्या है, मुफस्सिरीन कराम ने तीन मशहूर माना क़द्र के जिक्र किए हैं। पहला माना है क़द्र का तकदीर से है, कि इस रात में इंसान की तकदीर लिखी जाती है कि आइंदा साल किसने ज़िंदा रहना है किसने मरना है, इंसान की रोज़ी लिखी जाती है। इसका माना हुआ कि हमने कुरान मजीद को तकदीर वाली रात में नाज़िल किया, एक माना। दूसरा माना है इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, हमने कुरान मजीद को तंगी वाली रात में नाजिल किया। तंगी वाली रात किस तरह, कि इस रात में तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह, फरिश्ते इतने ज़्यादा ज़मीन पर उतरते हैं कि ज़मीन तंग हो जाती है, इसलिए इस रात को क़द्र कहा जाता है। और तीसरा माना
जिस माने को बयान करके अपनी बात को ख़त्म करूँगा। तीसरा माना इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, हमने कुरान मजीद को कदर वाली रात में नाजिल किया। क्या मतलब? एक इंसान बेकदरा है, उसकी कदर नहीं है, गुनाहों में मुब्तला है तो वो बेकदरा है। अगर वो इंसान इस रात में सच्ची तौबा कर ले, उसकी तौबा की वजह से वो इंसान कदर वाला बन जाता है। और पाँचवीं वो अंधेरा जिसकी रोशनी तौबा है। सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, गुनाह एक अंधेरा है और अगर इस गुनाह के अंधेरे की रोशनी कोई है तो वो तौबा है, और तौबा तो रब्बे ज़ुलजलाल को बड़ी महबूब है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसान से इतनी मोहब्बत रखते हैं, रब की ज़ात तो बहाने ढूंढती है कि इंसान मेरी तरफ आए और मैं इसकी तौबा को कबूल करूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की महफिल में एक बनी इसराइल के आदमी का वाक़िया ज़िक्र किया। वो सहरा में गया और एक जगह पड़ाव डाला, वहाँ उसकी सवारी भी चली गई, उसके सवारी के ऊपर उसका सामान था, वो भी सवारी साथ ले गई। सहरा है, खुला मैदान है। अब उस आदमी की आंख खुली, उसने देखा ना सवारी पास है, ना खाने पीने का कोई सामान है। अब वो अपनी मौत के इंतजार में दोबारा लेट गया कि अब मैं जाता भी हूं तो कहां जाऊंगा, कितना चलूंगा, थकावट मुझे पकड़ लेगी, प्यास लगेगी, भूख लगेगी, प्यास भूख की वजह से मैं मर जाऊंगा। अब वो मौत के इंतजार में उसी जगह पर बैठ गया। थोड़ी देर आंख लगी, दोबारा उसकी आंख खुलती है तो देखता है उसकी सवारी वहीं पर खड़ी है। तो आप अलैहिस्सलाम ने सहाबा किराम से पूछा, मेरे सहाबा, इस आदमी की खुशी की कोई इंतहा होगी? सहाबा किराम ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, उसकी खुशी की इंतहा किस तरह होगी, उसको तो एक नई जिंदगी मिल गई। तो अल्लाह रब आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब गुनाहगार इंसान रब के दरबार में सच्ची तौबा करता है तो रब्बे ज़ुलजलाल को इससे ज्यादा खुशी होती है। और रब तो बहाने ढूंढती है, अन नदम हुवत तौबा, इंसान अपने गुनाह पर सिर्फ शर्मिंदगी का इजहार कर दे, यही उसकी तौबा बन जाएगी। तो हमें इस रात में अल्लाह के दरबार से सच्ची तौबा करनी होगी। अगर कोई गुनाहों में मुब्तला है तो उसे सच्ची तौबा करनी होगी। रब्बे ज़ुलजलाल ने दूसरे मकाम पे फरमाया, फ़फ़िरू इलल्लाह, भागो भागो अल्लाह की तरफ। क्या मतलब? अगर गुनाह वाली जिंदगी है, फ़फ़िरू मिनज़्ज़म्बि इलत्तौबा, गुनाहों वाली जिंदगी से तौबा की तरफ भागो। फ़फ़िरू मिनश्शिर्की इलत्तौहीद, शिर्क से तौहीद की तरफ भागो। फ़फ़िरू मिनल्मआसी इलत्तौबा, गुनाहों से तौबा की तरफ भागो। जब इंसान इस रात में गुनाहों से तौबा करके अल्लाह के दरबार में सच्ची तौबा करेगा, फिर इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, ये कदर वाली रात उसको भी कदर वाली बना देगा। इंसान पहले गुनाहों में मुब्तला था, शिर्क में मुब्तला था, वो इस रात में सच्ची तौबा कर ले, वो पहले बेकदरा था और रब्बे ज़ुलजलाल उसको कदर वाला बना देंगे। और जब इंसान सच्ची तौबा कर लेगा तो वो रब की रजामंदगी का मुस्तहिक हो जाएगा। और रब की रजामंदगी क्या है? वरिज़वानुम मिनल्लाहि अकबर, जिस इंसान को रब की रजामंदगी मिल गई उसको दुनिया की सारी नेमतें मिल गई। और जिसको दुनिया की सारी नेमतें मिल गई वह इंसान कामयाब दुनिया के लिहाज से तो हो ही गया, और जिसको रब की रजामंदगी मिल गई उसको कल क़यामत के दिन जन्नत मिल गई। तो अब मैंने अर्ज़ किया था, एक अल्लाह की ज़ात सबसे बड़ी है, दूसरे नंबर पर अल्लाह का जिक्र यानी कुरान मजीद सबसे बड़ा है, और तीसरे नंबर पर वरिज़वान मिनल्लाहि अकबर, अल्लाह की रजामंदगी सबसे बड़ी चीज़ है। आखिरी बात, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ईमान की हलावत, ईमान की मिठास मैंने चार चीज़ों में देखी है। सबसे पहली चीज़ कि अल्लाह की हराम करदा चीज़ों से बचना, इसमें मुझे ईमान की मिठास नज़र आई है। एक इंसान ईमान ले आता है, अल्लाह की ज़ात पर ईमान रखते हुए मुसलमान हो जाता है, उसे चार काम करने चाहिए। उन चार काम करने की वजह से उसे ईमान की लज्जत हासिल होगी, उसका ईमान कामिल बन जाएगा। सबसे पहले चीज़ कि अल्लाह की हराम करदा चीज़ों से वो बच जाए। दूसरे नंबर पर अल्लाह के फ़राइज़ को अदा करना है, नमाज भी अल्लाह का फरीज़ा है, ज़कात भी अदा करनी है। और तीसरे नंबर पर नेकी का हुक्म करना इस ज़हन के साथ कि अल्लाह की रज़ा हासिल करनी है। और चौथे नंबर पर गुनाहों से बचना अल्लाह के गज़ब से डरते हुए। ये चार काम इंसान कर ले
तो उस इंसान को ईमान कामिल नसीब हो जाएगा। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला ने फरमाया था कि मैंने अगर ईमान की हलावत हासिल की है, ईमान की मिठास हासिल की है, तो इन्हीं चार चीज़ों में हासिल की है कि अल्लाह की हराम करदा चीज़ों से बचता हूँ, नंबर दो अल्लाह के फ़राइज़ को अदा करता हूँ, नंबर तीन नेकी का हुक्म करता हूँ तो अल्लाह की रजा के लिए कि रब मुझसे राज़ी होगा, और चौथे नंबर पर अगर गुनाहों से बचता हूँ तो अल्लाह के गज़ब से किसी इंसान के कहने पर नहीं बल्कि अल्लाह के गज़ब से डरते हुए मैं गुनाहों से रुकता हूँ। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात सबसे बड़ी है, अल्लाह का ज़िक्र सबसे बड़ा है और अल्लाह की रज़ामंदगी सबसे बड़ी है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी अकबर किताब कुरान मजीद की तालीमात पर अमल करते हुए हमें अपनी रज़ामंदगी का मुस्तहिक बना दे। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।